अफगानिस्तान में 5.7 शिद्दत का जलजला, लोगों में खौफ व हरास फैल गया। अफगानिस्तान के हिंदूकुश इलाके में जलजले के शदीद झटके महसूस किए गए, ताहम किसी नुकसान की इतला नहीं मिली। बरतानवी खबर रसा इदारे राइटर्स के मुताबिक जलजले की शिद्दत 5.7, गहराई 10 किलोमीटर और मरकज अफगानिस्तान के इलाके में था। जलजले से किसी किस्म की जानी और माली नुकसान की इतला नहीं मिली। जलजले के झटकों के बाद लोग कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों से निकल आए। वाज़ेह रहे, चंद रोज कबल भी अफगानिस्तान में 4 शिद्दत का जलजला आया था, जिसकी गहराई 22 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई थी।